नमस्ते दोस्तों। बहुत से लोगों को समस्या आती है जब कभी हमारे हार्ड डिस्क मिस्टेक हो जाती है या कुछ भी एरर होता है जिस कंडीशन में हमारी रिकॉर्डिंग नहीं होती। तो उस कंडीशन में क्या है कि हमारे अलार्म की भी पानी शुरू हो जाती है। तो उसको ऑफ करने के लिए इसमें फंक्शन आपको ढूंढना पड़ता है। तो दवा में इसमें सिंपल सा फंक्शन होता है, आपको बता देते हैं। मेन मेन्यू में एंटर होने के बाद ये अलार्म का फंक्शन है। यहाँ पर ये बहुत सारे फंक्शन मिलेंगे आपको। आपको जाना है इसमें, ये आपके एक्सेप्शन का फंक्शन है। इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है ऑफ करने का। इसमें आप एंटर करोगे। इसमें आप देख सकते हैं जिन जिन वजह से हमारे अलार्म ऑन हो जाता है। ये नो डिस्क कंडीशन, जिस कंडीशन में हमारे हार्ड डिस्क ख़राब होती है और ये डीवीआर इसे रीड नहीं कर पाता, तो नो डिस्क कंडीशन में ये एनेबल है। इसको ऑफ कर दोगे आप और यहाँ से अप्लाई कर दोगे तो आपके अलार्म का साउंड आना बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बंद कर सकते हैं। और फ़िलहाल हमारे हार्ड डिस्क ख़राब नहीं है तो हम वापस ऑन करके अप्लाई कर देंगे। तो इस तरीके से आप अलार्म का साउंड बड़े ही आसानी से बंद कर सकते हैं। तो ये जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। धन्यवाद।